हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आप लोग को आज दिखाने वाले हैं कलगांव के बटेश्वर स्थान का गुफा। तो आइए आप लोग बने रहिए। इस गुफा के अंदर हम लोग जाने वाले हैं, जो कि कोई नहीं जाना चाहता, तब पर भी हम लोग जा रहे हैं। अंदर ही गुफा है, ठीक है। एक वहाँ है, एक वहाँ है। देख लीजिए गाइस, ठीक है। बाबा मना कर रहा था, तब पर भी हम लोग गए अंदर, ठीक है। तो एक वो रहा, एक वो रहा, एक वहाँ भी है, और एक यहाँ, एक यहाँ। पूरे 6-7 गुफा के अंदर जाने का रास्ता है गाइस। ये गुफा है, इसके अंदर जो है ना जाने का ऐलान है, तब पर भी हम लोग वीडियो बना रहे, ठीक है। तो इसके अंदर बोल रहा है जो भी गया ना आज तक अंदर ही रह गया है। तो हम लोग आप लोग को अंदर आके दिखा रहे थोड़ा सा, तो देख लीजिए। इधर जाना ऐलान है, देखिए अंदर बहुत सारा रास्ता है, बहुत रास्ता अंदर जाने का। उधर अलाउ ही नहीं जाने का गुफा के अंदर। चलिए आपको दूसरा गुफा दिखाते हैं। ये एक मंदिर है अंदर में भी 4 गुफा है, चारों साइड इधर उधर। बाबा जी वहाँ से बोल रहा है इधर जाना है, उधर जाना है। हाँ देखिए मुंडी डला रहा है। अंदर है कि बाबा? हाँ बाबा बोल दिया आजा आजा। एक ही ये रास्ता और 2 उधर है नीचे में। आप लोग को दिखाने के लिए थोड़ा रिस्क ले रहे हैं, बाबा वहाँ बोला आने के लिए। लोग जूता खोल लेते हैं, उसके बाद जाएंगे अंदर। ये हम 4-5 आ गए हैं, जूता खोल रहे हैं। ये सीढ़ी के अंदर से हम लोग जा रहे हैं बाबा के पास। देखिए गाइस, इधर एक गुफा है, एक इधर है। गुलशन तो बाबा के आशीर्वाद मिल गया। देखिए अंदर एक गुफा है, और ये एक इधर बाबा इसमें रहता है। बहुत अंदर गुफा है, तो बड़ा आधुनिक गुफा है। तो ये आप लोग को हम दिखाते हैं। तो ये अंदर जो है ना पूरा अंधेरा दिख रहा है गाइस, पूरा अंदर तक है, पूरा अंधेरा ही अंधेरा है। कुछ दिख नहीं रहा है, तब पर भी आप लोग को दिखाने का कोशिश कर रहे हैं हम लोग। ये देखिए एक रास्ता इधर से, एक रास्ता इधर से, ये बंद कर दिया गया कुछ दिन के लिए। एक इधर है जो कि इधर से हम लोग बाहर ही कर सकते हैं, भूल भुलैया की तरह है। बाबा वहाँ है। तो एक गुफा इधर है, आते आइए आप लोग को दिखाते हैं। ठीक है, इधर भी बाबा अपना घर मतलब बना के रह रहा है। अंदर भी रास्ता है, बट ये कुछ डरावनी टाइप की लग रहा है। तो अंदर आप जितना अंदर जाइएगा उतना ही अंदर अंधेरा और कुछ अजीब अजीब आवाज़ आ रहा है। तो देखिए एक ये छोटा सा है, इसके अंदर पूरा अंदर हॉल है। तो हम लोग को उतना हिम्मत नहीं हो रहा अंदर जाने का, तब पर भी आप लोग को दिखाने की कोशिश करते हैं। तो आप लोग बने रहिए। देखिए ये एक यहाँ से बंद कर दिया गया, और ये एक यहाँ अलग ही टाइप की गुफा देखिए, जो कि आप लोग को दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। यहाँ से एक अलग रास्ता बन जा रहा है। देखिए ये देखिए, ये अलग रास्ता है। यहाँ से फिर वहाँ से रिटर्न एक गुफा दिख रहा है। देखिए वहाँ से फिर बाएं तरफ जाने का गुफा दिख रहा है। वहाँ से एक बंद हो गया। हम लोग अंदर पूरा अंधेरा ही अंधेरा है। देखिए आप लोग को फिर से हम दिखाने का कोशिश करते हैं। देखिए ये मेरा एक दोस्त जा रहा है। रुको रुको ना, चलो ना आते हैं। अरे विक्रम अंदर ये भाई बहुत छोटा सा छेद से आए। देखिए आप लोग को दिखाने की कोशिश करेंगे, बट देखिए आइए दिखाते हैं। ये देखिए एक यहाँ से रास्ता बंद है, और ये जो वहाँ से आप लोग को सामने से दिखा रहे थे ना भाई, ये एक रास्ता है। नहीं नहीं उधर मत जाओ, ससुर ढाला हुआ है, देखो ये एक ये वहाँ से रास्ता जो था अंदर जाने का, वहाँ से वही है, और बाकी एक सीधे चला गया है। आप लोग बने रहिए, दिखाएंगे आप लोग को पूरा शॉर्ट वीडियो दिखाएंगे। देखिए गंदगी तो है, देखिए यहाँ पे सिंगार वगैरह हो रहा है। चलिए गाइस, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, आगे दूसरा गुफा आप लोग को दिखाने की कोशिश करते हैं। देखिए ये छोटा सा छेद है जिससे हम लोग जाते हैं। देखिए ये
हम लोग क्रॉस कर गए। चलो चलो, ये हम लोग पूरा टीम बन के आए गाइस। ये देखिए बाबा यहाँ पे ना अपना खाना वगैरह बनाता है। देखिए थोड़ा अजीब टाइप का लग रहा है। धन्यवाद बाबा। सेंट्रल सर्विस बाबा बस तो आशीर्वाद। एकदम आशीर्वाद। पांचों के सेंट्रल सर्विस है, सब 5-5 लाख 10-10 धन- महीना कम भाई। आएंगे बाबा, फिर से लग गया तो भेजे कर दो। हाँ जरूर आएंगे। गाइस जूता पहन के फिर आप लोग को दूसरा गुफा दिखाने वाले। ठीक है गाइस, आप लोग को अब बाहर आ गए हम लोग, तो आप लोग को दूसरा गुफा दिखाने जा रहे हैं। ठीक है, बस आप लोग बने रहिए। देखिए ये हमारा जो है ना एक दोस्त है, इसको डर तर का नाम का कोई चीज़ें नहीं। देखिए ये नीचे चला गया, बताइए, जो कि हम लोग डरते थे। बट अरे बातें देखिए आते हैं गाइस, आप लोग के लिए आते हैं, टाइम लगेगा। रे ऊपर नीचा देख लीजिए गाइस। देखिए फिर ये दूसरा गुफा, एक गुफा उधर से आए, आप लोग को दिखा ही रहे हैं, तो आप लोग बने रहिए। देखिए यहाँ तक जो है ना, ये देखिए इधर थोड़ा गंदगी है, पर ये देखिए यहाँ से एक और गुफा दिख रहा है आप लोग को। वो देखिए वो छोटा सा छेद जो दिख रहा है, उसके अंदर से भी जाने का रास्ता है। नहीं रे, देखिए इसको डर नाम का कोई चीज़ ही नहीं है। चलो आ जाओ रे, रिटर्न आओ, गंदा है। देखिए वो देखिए जूम करके दिखा रहा है। अरे रे, देखिए उसको डर नाम का चीज़ें नहीं, हम लोग को डर लग रहा है कब्बे से कुछ हो ना जाए। देखिए इधर पूरा अंदर गुफा ही गुफा। मत जाओ, चलो बाहर आओ। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, आप लोग को अब पहाड़ का व्यूज दिखाते हैं। बने रहिए आप लोग, लाइक कमेंट सब्सक्राइब। लोग आ गए कलगांव बटेश्वर स्थान घूमने के लिए। यहाँ दूर दूर तक कोई दिख नहीं रहा है। एगो निब्बा निब्बी दिखा, वो भी बस बिट्टा के अंदर घुस गया। हम लोग को पता नहीं चल रहा आखिर गया कहाँ। वही लोग को हम भी ढूंढते आ गए इधर। तो हम 4 चूतिया आए घूमने के लिए। देख लीजिए, पहला हुआ, दूसरा, तीसरा, एगो नीचे ये रह गया, उसका बोला कहाँ फट गया, नहीं आ पाया, चढ़िए नहीं पाया गाइस। तो ये देखिए थोड़ा दिखाते हैं आप लोग को हम जूम करके। अरे बहन चोदी तो जूमे ना अगला कैमरा। हेलो गाइस, हम लोग आए थे कलगांव घूमने। हम लोग को नज़ारा तो पसंद आया, बट एक चीज़ नहीं समझ में आ रहा है कि वो टंकी इतना दूर कैसे चढ़ा दिया मंदिर के ऊपर। न कोनो रास्ता है गाइस, तो देख ही लो। ये हमारा कलगांव का नज़ारा गाइस, और हम 4 चूतिया आए हैं घूमने, 3 उधर है, 1 हम है। 1 नंबर का, ये पहला नंबर का है, देख लो। देखो दिखा भी रहा है गाइस। ये बटेश्वर स्थान हुआ। हाँ ये बटेश्वर स्थान हुआ गाइस। बड़ी दूर दूर तक जंगल दिख रहा है। मंदिर के ऊपर एगो टैंकी, हमको डाउट है कहाँ से आ गया आखिर। बिहार सरकार व्यूज़ तो तगड़ा आ रहा है गाइस। जाते अब हम लोग थोड़ा स्विमिंग करेंगे, उसके बाद थोड़ा यहाँ से घूम फिर के विक्रमशिला निकलने वाले हैं। बहुत गर्मी लग रहा है, हम लोग को ऊपर चढ़ गए हैं ना थोड़ा। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तब तक आप लोग नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए।